अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, दिस इज बिलाल फ्रॉम वीडियो वाली सरकार। और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी प्रोडक्ट का रिव्यू लेकर आया हूं जो कि शायद आपकी लाइफ में कभी भी इस्तेमाल तो नहीं होगी, लेकिन फिर भी मुझे उम्मीद है कि आपको आज की ये प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। अब इस चैनल के ऊपर नॉर्मली मेरा यही दिल होता है कि जब भी मैं कोई एक ऐसी चीज़ लेकर आऊँ जो कि इस चैनल की वीडियो क्वालिटी को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल होगी। कोई भी कैमरा हो सकता है, कोई भी माइक्रोफोन हो सकता है, या फिर कोई भी ऐसी डिवाइस हो सकती है जो कि ओवरऑल मुझे वीडियोज़ को बेहतर बनाने में हेल्प करेगी। तो मेरा दिल ये होता है कि मैं वो चीज़ आप लोगों के साथ भी शेयर करूं, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे आप लोग ही हैं जिनने इस चैनल को ज़ीरो से यहाँ तक पहुँचाया है। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को आज की ये जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। अब आज की इस वीडियो के अंदर हम एक वायरलेस माइक्रोफोन का रिव्यू करने जा रहे हैं। आप लोग जानते हैं जितनी भी वीडियोज़ मैं यहाँ पर नॉर्मली बना रहा होता हूँ, मैं बोया का ये जो लेवियर माइक्रोफोन है इसको यूज़ कर रहा होता हूँ। और इस माइक्रोफोन के अंदर जो आपको ऑडियो क्वालिटी मिलती है वो काफ़ी अच्छी है। इस माइक्रोफोन से मुझे किसी किस्म का कोई गिला शिकवा नहीं है, लेकिन इसका एक मसला है, और वो मसला ये है कि इस माइक्रोफोन के साथ आपको काफ़ी लंबी तार मिलती है। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि यार ये लंबी तार तो एक अच्छी बात है, लेकिन जब भी आप किसी ऐसी इन्वायरमेंट में जाकर वीडियो बनाने के बारे में सोचते हैं जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ऑडियंस है, काफ़ी ज़्यादा लोग हैं, या फिर आप अपने घर से बाहर निकल कर वीडियो बनाने का सोचते हैं, तो वहाँ पर ये जो तार है काफ़ी ज़्यादा मसला कर रही होती है। क्योंकि इस तार के अंदर अक्सर लोग जो हैं वो उलझ रहे होते हैं, आपके तार के ऊपर से गुजर रहे होते हैं, और आपको जो वीडियो बनाने का काम है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल लगने लग जाता है। अब जो नॉर्मल यूट्यूब चैनल्स हैं वो इसका हल निकालते हैं इस शॉटगन माइक्रोफोन से, और ये काफ़ी अच्छे माइक्रोफोन्स होते हैं, इनकी काफ़ी अच्छी क्वालिटी होती है। लेकिन क्योंकि इस चैनल के ऊपर मेरी जो ऑडियंस है, जो आप लोग हैं, उनको आदत पड़ चुकी है एक लेवियर माइक्रोफोन की, तो आप लोग अक्सर कंप्लेन कर रहे होते हैं कि वीडियो के अंदर जो ऑडियो की क्वालिटी है वो इतनी खास नहीं है। तो इसी चीज़ को रिमूव करने के लिए मैं एक वायरलेस लेवियर माइक्रोफोन लेकर आया हूँ, जिसका एक हिस्सा जो है वो मेरे कैमरे के ऊपर लग जाएगा और दूसरा हिस्सा मेरी पेंट की जो बेल्ट है उसके साथ फंस जाएगा, और उसके बाद हम बड़ी आसानी से वीडियोज़ को रिकॉर्ड कर सकेंगे। ओके जी, तो अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको ये ब्लू बॉक्स देखने को मिलता है, जिसके ऊपर आपको ज़्यादा कुछ डिटेल्स देखने को नहीं मिलती। और बाय द वे ये जो मॉडल है ये बोया BYWM5 है। तो यहाँ पर आपको इसके अलावा भी काफ़ी ज़्यादा वायरलेस माइक्रोफोन्स के मॉडल मिलते हैं बोया की तरफ से। आपको एक मैनुअल मिल जाता है जिसको शायद हमें रीड करने की ज़रूरत कभी भी ना पड़े, और उसके अलावा आपको मिल रहा है एक रिसीवर और एक ट्रांसमीटर। तो इन दोनों को हम यहाँ से निकाल लेते हैं, और मुझे नहीं लगता कि इस पीस ने भी बाहर आना था, खैर कोई मसला नहीं है। सबसे पहले आपको मिल जाता है एक ट्रांसमीटर, और ये ट्रांसमीटर जो है इसको आप अपनी बेल्ट के साथ या फिर अपने साथ रखेंगे, क्योंकि इससे जो ऑडियो है वो आपके कैमरा तक जाएगी। और उसके बाद आपको मिल जाता है एक रिसीवर। अब इस रिसीवर को आप अपने कैमरा के ऊपर लगा देंगे जहाँ पर नॉर्मली आपकी फ़्लैश लगा करती है, और उसके बाद आप बड़ी आसानी से जो अपनी ऑडियो है उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा आपको मिल जाता है एक माइक्रोफ़ोन। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जो माइक्रोफ़ोन है ये बगैर किसी कंट्रोल्स के आता है, क्योंकि जितने भी कंट्रोल्स हैं वो आपको इस ट्रांसमीटर के अंदर देखने को मिल जाएंगे। उसके अलावा आपको एक हेडफोन मिल जाता है। अब ये जो हेडफोन है ये आप वेयर नहीं कर रहे होंगे, बल्कि ये उस बंदे के लिए बनाया गया है जो कि आपकी जो ऑडियो है उसको रिसीव कर रहा होगा। नॉर्मली एक बहुत बड़ा मसला जो कि अक्सर बड़ी प्रोडक्शंस के अंदर आ रहा होता है वो ये होता है कि आपकी जो ऑडियो है वो अच्छी तरह से रिकॉर्ड नहीं हो रही होती, और ये बात आपको नहीं पता होती। लेकिन इसके थ्रू आपकी जो ऑडियो है उसको लाइव चेकआउट भी किया जा सकेगा। तो जब आप कोई चीज़ बोल रहे होंगे उसके बाद बड़ी आसानी से इस माइक्रोफोन के थ्रू आप उस चीज़ को लिसन भी कर सकते हैं। उसके अलावा आपको एक स्पेयर हेडसेट भी देखने को मिल जाता है, और ये जो स्पेयर हेडसेट है इसको इसलिए बनाया गया है ताकि आपका जो ट्रांसमीटर है आप इसको उसके साथ लगा सकें। और इसका फ़ायदा आपको ये मिलेगा कि अगर आप ख़ुद भी एक अपनी जो आवाज़ है उसको दोबारा सुनना चाहते हैं तो आप बड़ी आसानी से सुन सकते हैं। अब इन माइक्रोफोन्स के अंदर जो आपको बैटरीज देखने को मिलेंगी वो नॉर्मल सेल्स हैं जो कि मैं यहाँ पर लेकर आया हुआ हूँ, तो इनको इंसर्ट कर लेते हैं। इसके अलावा एक और चीज़ आपको क्लियर कर दूँ कि इनकी जो प्राइस है वो तकरीबन 10,000 के करीब है, और इससे भी बेहतर क्वालिटी के जो माइक्रोफोन्स हैं, वायरलेस माइक्रोफोन्स हैं, वो मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं। काफ़ी ऐसी कंपनीज़ हैं जो कि इससे काफ़ी बेहतर माइक्रोफोन्स बनाती हैं, लेकिन मसला ये है कि पाकिस्तान के अंदर वो कंपनीज़ अवेलेबल नहीं हैं, और यही वजह है कि मैं कभी भी ऐसी किसी कंपनी का सामान बाय नहीं करता जो कि पाकिस्तान में अवेलेबल ना हो। उसके पीछे भी एक रीज़न होती है कि अगर कभी मैं कोई वीडियो बना रहा हूँ और मेरी कोई चीज़ ख़राब हो जाती है
और दोबारा मुझे वही चीज़ बाय करनी पड़ती है, तो क्योंकि वो कंपनी पाकिस्तान में अवेलेबल नहीं होगी तो मुझे वो चीज़ बाय करने में काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी आएगी और जो वीडियो की क्वालिटी है वो काफ़ी बुरी तरह से इफ़ेक्ट होगी। यही वजह है कि मैं हमेशा ऐसे ब्रांड्स प्रेफर कर रहा होता हूँ जो कि पाकिस्तान के अंदर डायरेक्टली अवेलेबल हों। ओके जी, तो अपने ट्रांसमीटर और अपने रिसीवर के अंदर मैंने सेल्स को इंसर्ट कर लिया है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि आपकी जितनी भी ऑप्शंस हैं, वॉइस क्वालिटी की ऑप्शंस जो हैं वो आपके ट्रांसमीटर से सेट होंगी, जो कि हमेशा आपके पास रहेगा, उस बंदे के पास रहेगा जो माइक्रोफोन को यूज़ कर रहा है। और इस टाइम मैंने इसको ऑन पर कर दिया है और आप देख सकते हैं इसकी जो लाइट है वो चलनी शुरू हो गई है। और मैं इस साइड पर इसको भी ऑन पर कर देता हूँ। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपको यहाँ पर ऑन के साथ एक और एक्स्ट्रा ऑप्शन देखने को मिल रही है। इसे कहते हैं लो पास फिल्टर। और इसके अंदर हो कुछ इस तरह रहा होता है कि अगर आप किसी बहुत ज़्यादा विंडी सिचुएशन के अंदर मौजूद हैं, अगर आप किसी ऐसे इन्वायरमेंट में मौजूद हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा हवा चल रही है, बहुत ज़्यादा बैकग्राउंड नॉइज़ है, तो आप इसको लो पास के ऊपर कर सकते हैं और उससे आपको जो ऑडियो की क्वालिटी है वो कदरे बेहतर देखने को मिलेगी। लेकिन नॉर्मल इन्वायरमेंट के अंदर आपने इसे हमेशा ऑन पर रखना है ताकि आपको अच्छी क्वालिटी देखने को मिल सके। सो इस टाइम ये जो आप लोग ऑडियो सुन रहे हैं ये मेरे नॉर्मल माइक्रोफोन से है जिसके थ्रू मैं रेगुलरली वीडियोज़ बनाता हूँ। सो इस टाइम ये जो आप लोग ऑडियो सुन रहे हैं ये वायरलेस माइक्रोफोन के थ्रू रिकॉर्डेड है। आप लोग देख सकते हैं इसका जो वायरलेस ट्रांसमीटर है इस टाइम मेरे हाथ के अंदर मौजूद है। इसके अलावा ये बात आप लोगों को बता दूं कि इसकी जो रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा है। इससे पहले कि आपके इस माइक्रोफोन की रेंज ख़त्म हो, नॉर्मली जो आपका कैमरा लेंस है उसकी जूम रेंज ख़त्म हो जाती है, क्योंकि ये तकरीबन 100 मीटर तक डायरेक्ट लाइन ऑफ साइट में और उसके अलावा 50 मीटर तक ओवरऑल अगर आप किसी ऐसे इन्वायरमेंट में मौजूद है जहाँ पर बहुत ज़्यादा दीवारें हैं और बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं तो 50 मीटर तक ये आपकी जो ऑडियो है उसको ट्रांसफ़र कर सकता है। उसके अलावा इस माइक्रोफोन को अगर आप कैमरा के साथ यूज़ नहीं करना चाहते तो ये माइक्रोफोन डायरेक्टली आपके किसी मोबाइल फ़ोन के साथ यूज़ किया जा सकता है। उसके अलावा काफ़ी लोग इसको एज अ वॉकी टॉकी भी यूज़ करते हैं, क्योंकि यहाँ से जो मैं ऑडियो वहाँ पर भेज रहा हूँ अगर मैं उसे कैमरा में नहीं भी भेजता तब भी दूसरी साइड पर जो बंदा है वो बड़ी आसानी से मेरी ऑडियो को सुन सकता है और मुझे वापस सिग्नल भी भेज सकता है कि मेरी ऑडियो किस तरह की आ रही है या फिर मुझे क्या चीज़ करनी चाहिए। अब आई होप आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोग ये माइक्रोफोन बाय करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको banggood.com का लिंक मिल जाएगा जहाँ पर इसकी जो प्राइस है वो तकरीबन 10,000 के करीब है और आपको जो कस्टम चार्ज है इसके ऊपर वो तकरीबन 1,000 रुपये के करीब पड़ेगा। इसके अलावा मैं एक बात आप लोगों को और क्लियर कर दूं कि अगर आप लोगों को इस तरह की वीडियोस पसंद आती है जहां पर मैं अपनी जो एक्सेसरीज रेगुलर लाइफ में यूज़ करता हूं वो आप लोगों के साथ शेयर करता हूं तो डेफिनेटली मुझे इस वीडियो को लाइक करके और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप लोग चैनल के ऊपर नए हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा आसान है, यहाँ कहीं पर मेरा फेस आ रहा होगा, वीडियो के बिल्कुल नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आ रहा होगा, आप लोग इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं, हमारी फैमिली में ज्वाइन हो सकते हैं और जब भी कोई नई वीडियो अपलोड होगी आप तक वो वीडियो पहुंच जाएगी। इसके अलावा अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। दिस इज़ बिलाल साइनिंग ऑफ। अल्लाह हाफिज़।